हेलो गाइस, तो आज हम बात करने वाले हैं आस्ताकाइन डीएक्स सिरप के बारे में। अगर आप चैनल पर नए हो तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। आस्ताकाइन डीएक्स सिरप एक सर्दी खांसी के काम आने वाले इफ़ेक्टिव दवा है और आस्ताकाइन डीएक्स सिरप मैनकाइंड फार्मास्यूटिकल द्वारा बनाई गई दवा है। 60 ml एंड 100 ml की बोतल में आस्ताकाइन डीएक्स सिरप आता है और 60 ml की एमआरपी 85। आस्ताकाइन डीएक्स सिरप के कंपोजिशन है फेनाइलफेरिन, क्लोरफेनिरामिन, मिलेट, डेक्स्ट्रोमिथॉर्फन, हाइड्रोब्रोमाइड और उनके यूजेस है। आस्ताकाइन डीएक्स सिरप सूखी खांसी, आँखों से पानी आना, नाक बहना, गले में खराश, छींक आना, नाक बंद होना, ये सारे इन्फेक्शन को आस्ताकाइन डीएक्स सिरप ठीक करता है। उसके बाद आस्ताकाइन डीएक्स सिरप एक शुगर फ्री है, जैसे कि डायबिटिक पेशेंट इजीली ले सकते हैं। देन फिनाइलफेरिन इज यूज्ड फॉर द टेम्पररी रिलीफ ऑफ स्टफी नोज, एलर्जिक सर्दी को ठीक करता है आस्ताकाइन डीएक्स। उसके बाद क्लोरफेनिरामिन मेलेट, ये जो एक एंटी एलर्जिक है, जो आँखों से पानी आना, छींक आना, ये सारी समस्याओं को ठीक करता है। उसके बाद डेक्स्ट्रोमिथॉर्फन हाइड्रोब्रोमाइड इज़ यूज टू टेम्पररी रिलीफ, ये खांसी की समस्या को ठीक करती है। उसके बाद आते हैं उसके डोसेज। अडल्ट में 10 ml सुबह शाम सलाह दी जाती है और 1 साल से 6 साल तक बच्चों को आस्ताकाइन डीएक्स जूनियर सिरप डॉक्टर प्रिस्क्राइब करते हैं। उसके बाद आते हैं उनके साइड इफ़ेक्ट डिजीनेस, हेडेक। कुछ कॉमन साइड इफ़ेक्ट है ड्राई माउथ, थ्रोट और नोज, नोसिया, वोमिटिंग, स्टमक अपसेट, ये सारे साइड इफ़ेक्ट्स आस्ताकाइन डीएक्स के सलाह से ज़्यादा डोज लेने से होते हैं। आई होप आपको वीडियो पसंद आई तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। थैंक यू।